तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी। आई होप कि आप बढ़िया होंगे। तो हम जाने वाले हैं हमारी लैम्बोर्गिनी को लेकर एयरपोर्ट। तो चलो गाइस चलते हैं एयरपोर्ट। तो एयरपोर्ट पर जाने के बाद वहां पर करेंगे हम खतरनाक वाले स्टैंड। तो चलो चलते हैं एयरपोर्ट पर। जैसा कि हम एयरपोर्ट के अंदर एंटर हो चुके हैं, तो चलो अब करने वाले हैं हम खतरनाक वाले स्टैंड। तो अब इस सामने वाले टावर में से हमारी गाड़ी को निकालने वाले हैं बीच में से। तो चलो निकालते हैं सामने वाले टावर में से गाड़ी को। तो हमने हमारी गाड़ी को इस टावर के अंदर से निकाल दिया है। इसके अंदर हमारी गाड़ी घूम पाती है या नहीं। तो चलो घुमाते हैं हमारी गाड़ी को इसके अंदर। देख सकते हो हमने हमारी गाड़ी को इसके अंदर भी घुमा दिया है। तो इस गड्ढे में भी हम हमारी गाड़ी को घुमाने वाले हैं। तो चलो चलते हैं इसके अंदर। तो इसके अंदर आने के बाद हमको पता पड़ता है इसमें गाड़ी बहुत स्लिप मार रही थी। इस वजह से गाइस हमारी गाड़ी बाहर निकल कर बहुत दूर जाकर फंसती है।